ये ओल्ड बुलेट है और इसका क्लच चेन लूज़ है, तो इसको टाइट करेंगे। और इसका होजिंग जो है क्लच का वो भी लूज़ दिख रहा है, तो इसका खोल के 21 नंबर नट टाइट करेंगे। और बाइक जो है वाइब्रेट भी बहुत हो रहा है और क्लच में से आवाज़ भी आ रहा है कि इसका क्लच चेन भी लूज़ है और इसका होजिंग का नट भी अंदर से शायद लूज़ है, इसी मारे वाइब्रेट और आवाज़ कर रहा है। तो चलिए इसका टाइट करते हैं। वो क्लच चेन भी टाइट करेंगे। अगर आपके बाइक में कुछ ऐसा प्रॉब्लम आता है, क्लच में ऐसे आवाज़ आता है, तो एक बार क्लच खोल के इसको चेक करें। ये अभी इसका क्लच प्लेट बाहर निकालते हैं और 21 नंबर नट टाइट करेंगे।